एक प्यारे से गांव में रहता था एक छोटा ड्रैगन, डिज़ल। उसे जब भी घबराहट होती तो आती थी एक जोरदार छींक जिससे आग निकलती थी। डिज़ल आ छींक का। गांव वाले हंसते, ओह डिज़ल, फिर आग लगा दी। बेचारा डिज़ल उदास रहने लगा। एक दिन गांव में जोरदार बर्फबारी हुई। सब कुछ जम गया, यहाँ तक कि बड़े ड्रैगन भी। गांव वाले, अब क्या होगा? डिज़ल ने हिम्मत की। उसने अपने नन्हे पंख फैलाए और बोला, डिज़ल आ छींक का। उसकी आग वाली छींक से सारी बर्फ पिघल गई। सब ड्रैगन आजाद हो गए। भीड़, वाह डिज़ल। अब डिज़ल सिर्फ एक चीखता ड्रैगन नहीं, बल्कि गांव का हीरो था। अगर मज़ा आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें मुनमुन टीवी को।